हेलो दोस्तों, आज हम खेल रहे हैं बटन दी पिस्तौल्स चैलेंज। ये वाली गन मत यूज कर। अरे ग्रेनेड से नहीं मारना है, सिर्फ पिस्तौल से मारना है ग्रेनेड को वेस्ट कर लेता हूँ। हाँ पिस्तौल यूज कर, क्योंकि मैं बहुत ज्यादा ब्लूगर में हूँ। तेरे को मार दिया, छोड़ूंगा नहीं। किस घर के अंदर है तू? मैंने तेरे फोन से देख लिया। हाँ। तो फिर ये येलो घर में अब मेरे पास तो ग्रेनेड है ना, तो मैंने तेरे को देख लिया। तो तू यहाँ कहीं पास में तो है, मेरे को कैंपिंग करके जीतना पड़ेगा। अरे मैंने इसके फोन से देख लिया, या घास के आस पास ही है, और यहाँ पे गन पड़ी हुई है, मतलब ये साइड में है। अरे
ठीक है तेरे में। इस बार जैक स्ट्रीट पर पिस्तौल चैलेंज नहीं इस बार। हाँ इस बार एक चैलेंज। हाँ इस बार एक चैलेंज और ये इसके साथ ग्रेनेड चैलेंज भी। ग्रेनेड चैलेंज फ्री फायर में करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ड्यूड थे पास में तो सिर्फ 2 ही ग्रेनेड देते हैं लोग। अरे मैंने गलती से पबजी ओपन कर लिया। और चलो ये तू जैक स्ट्रीट में नुबड़ा जैक स्ट्रीट। मुझे बैंक में जाना है। मुझे वहाँ से थोड़ी सी चोरी करनी है और पैसे लेने हैं। और वो तो सबसे पहले हम ड्यूड के पार्क में ले सकते। रुक जा मेरे को तेरा कोड देखने दे। तो फिर कोड है 0 कोड 0 और हमारे दोनों के पास स्किन होती है। नूब आओ। अरे फिर से मैं एशिया का हो गया क्या? मैं एशिया का नहीं हूँ। चलो फिर से करते। अरे यार कल जल्दी से करना, मेरा इंटरनेट इतना लो है। चलो मैं आ रहा हूँ। तो फिर ये हमेशा की तरह तुम्हारी लोकेशन बता दे पानी के अंदर। तो फिर मेरे को बताई जहाँ पे होगा तो बताई इस साइड के। तेरा वर्ल्ड तो पर वीडियो में तो रुक जा, मैं यहाँ पे मैसेज बॉक्स में तेरे को नूब टाइप कर दिया है मैंने। और अभी चलो उस नूब अनुराग भी लिख लेते हैं। और ये तो मैं जीत ये तो बहुत ज्यादा अच्छी बात है। चल भाई फिर से मेरा वर्ल्ड। ठीक है फिर से करते हैं। वो भी अब ग्रेनेड चैलेंज हम कल फ्री फायर में करेंगे। हाँ चल। चलो वेपन्स में से कौन ग्रेनेड चैलेंज करता है? तो फिर इस बार सीखेंगे स्कारल। इस बार कौन सा चैलेंज लेने? सिख हैंड चैलेंज। हैंड चैलेंज। अरे ये वाला ले लो। और ग्रेनेड में तो सिलेक्ट नहीं कर सकते। और रन नहीं रहता तू। अरे ये नहीं है, ये कंप्यूटर है। चलो तू रैंडमली वाला ले ले। जैक स्ट्रीट में बहुत प्रो। तेरे को हाथ लेना है। तो फिर जल्दी से मैं रूम का कोड लिख लेता हूँ। B6A32O। हाँ क्या? B6A32 ना 2। अब अरे मतलब O भी लिखना था। बेफालतू में टाइम वेस्ट कर दिया। कितना नूब है भाई तूने बेफालतू में टाइम वेस्ट कर दिया। और मैं ज्वाइन हो रहा हूँ ऑनली हैंड चैलेंज को। और हैंड ले ले।